Today I am going to tell you Microsoft Windows 11 launch live updates, Android apps coming to Windows 11 as well. So please see whole video, then you will get all the details of the Windows 11. Need the configuration to install. अभी Windows 11 को install करने के लिए आपको क्या configuration computer का चाहिए? प्रोसेसर डुअल कोर, क्लॉक स्पीड 1 GHz, रैम एट लीस्ट 4 GB, स्टोरेज मिनिमम 64 GB, कैपेबल टू सपोर्ट सिक्योर बूट, इंटेल प्रोसेसर अबव 6th to 7th generation, बिलो कुड नॉट एबल टू अपडेट. पहले रैम 1 GB विंडोज के लिए चाहिए होती थी, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते वो 4 GB हो गए और स्टोरेज भी बढ़ गई. नेक्स्ट है AMD बेस सिस्टम लाइक A सीरीज, AX सीरीज, Ryzen 1000 to 2000 कुड नॉट एबल टू अपडेट विंडो 11. ये सीरीज अगर है तो आप विंडो 11 आप अपडेट नहीं कर पाएगा. 720 पिक्सल रेजोल्यूशन एंड 9 इंच मिनिमम डिस्प्ले रिक्वायर्ड फॉर विंडो 11. मस्ट हैव डायरेक्ट एसेस ऑफ 12 ग्राफिक्स और WDDM2X. टच पैड फॉर लैपटॉप, लैपटॉप के लिए टच पैड चाहिए होगा और 12 ग्राफिक्स और WDDM2X चाहिए होगा. इफ ऑल दीज फैसिलिटीज आर नॉट अवेलेबल देन यू कैन नॉट अपडेट विंडो 11. अगर ये फैसिलिटी नहीं था विंडो 11 को अपडेट नहीं कर पाएगा. इन द लॉन्च ऑफ विंडो 11 माइक्रोसॉफ्ट प्रेजेंटेड द बेस्ट न्यू वर्जन ऑफ विंडोज. द न्यू वर्जन इज मॉडर्न एंड इनएविटेबल एज वेल. A ton of new features were revealed from the look and feel of the Windows 11 to Microsoft Teams integration to a new Windows Store. Widgets and Microsoft Desktop and Voice Command. इन्होंने क्या क्या डाला है उसमें नया विंडो पे? Widgets, Microsoft Desktop और Voice Command जो आपके काम को easy बनाएगा. It has come with so wonderful features that it keeps you surprised. It has all the features you would want on your personal computer. They reduce your complexity of work but they're so much easy to use and handle. We will discuss every new feature introduced in Windows 11 briefly in this article. और उन सबको हम इस article में brief में describe करेंगे. Windows 11 first is desktop. Windows 11 now has brand look and features on its desktop. The desktop include the start button, taskbar, notification, and we will see the start icon in the center instead of the left corner of the desktop. अब आपको desktop पे task bar, notification और start button center में मिलेगा, ना कि left में. वो इसलिए उन्होंने करा है कि notification ज़्यादा अच्छे से दिखे और आपका impressive लगे और beautify भी किया उसको. The idea is to simplify and ease of work. The notification area is impressive from the start button to the taskbar to each font, icon, sound, everything is done beautifully. और उसमें बहुत अच्छे से font, icon और sound को use किया है सुंदर ढंग से. New Windows stores and Android apps. Wow, now we can use the Android apps on Windows 11 which we could not able to see on the Android. We will now be able to use all our Android apps on the Windows 11. It is very bright and surprising change of an events. With the addition of Android applications, Windows become more engaging and immersive. You can also check all the information about the launch and Windows 11 on the MicrosoftWorld.com. Microsoft World पे जा करके आप अगर और डिटेल देखना चाहते हैं तो जाके आप देख सकते हैं. Microsoft will allow the concept of platform integration और उन्होंने प्लेटफॉर्म के इंटीग्रेशन के कॉन्सेप्ट को अलाउ किया. इट ऑल्सो हैज सेट इट्स रेवेन्यू शेयर्स एट 85% to 15% फॉर ऐप. ऐप के लिए उन्होंने इस तरह से रेवेन्यू किया और गेम्स के लिए 88% to 22% किया है. Widgets आर द टूल्स दैट ब्रिंग यू क्लोजर टू फास्टर एक्सेस टू द न्यूज एंड इंफॉर्मेशन यू केयर फॉर. इट हैज अ न्यू पर्सनलाइज्ड फीड that is powered by AI and best-in-class browser performance by Microsoft Edge. It is a design creatively and in an informative way to provide you best interest of yours. अब widgets जो होता है वो आपको बहुत ही
पास एसेस के लिए और गुड न्यूज के लिए आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए होता है, और इसके सहायता से आप माइक्रोसॉफ्ट एज को यूज करके आप अपनी इंफॉर्मेशन को अच्छे से एक्वायर कर सकते हैं और क्रिएटिवली डिजाइन कर सकते हैं। विंडो 11 स्नैप लेआउट, स्नैप ग्रुप एंड डॉकिंग। अब व्हाट इज दिस फीचर इंट्रोड्यूसेस लाइक स्नैप लेआउट एंड स्नैप ग्रुप हेल्प यू बूस्ट मल्टीटास्किंग। अब एक समय में कई काम करने के लिए आपको स्नैप लेआउट और स्नैप ग्रुप और डॉकिंग की जरूरत पड़ेगी। दिस फीचर इज बेस्ट ऑफ ऑल इन कंसिडरेशन ऑफ वर्किंग फास्टर एंड स्विचिंग बिटवीन पेज स्लाइड्स। दिस फीचर विल हेल्प यू टू ऑर्गेनाइज योर विंडोज एंड ऑप्टिमाइज अकॉर्डिंग टू यू। अब ये फीचर्स आपको मिलता है जिससे कि आप विंडो को ऑर्गेनाइज कर सकती है और ऑप्टिमाइज कर सकती है। आपको जैसा हमने बताया था विंडो टर्म में आप कई डेस्कटॉप खोल सकते हैं, उसी तरह से इसमें ये कई ये फीचर्स बहुत अच्छा है जो स्लाइड शो के लिए, पेज स्लाइडिंग के लिए बहुत अच्छा है। विंडो 11 बेटर टच पेन एंड वॉइस सपोर्ट। अब इसमें बेटर टच की फैसिलिटी है, इसीलिए लैपटॉप में आपको टच पैड चाहिए होगा। विंडो न्यूअर वर्जन नाउ हैज बिगर टच टारगेट दैट मेक इट इजियर टू रिसाइज एंड मूव टच कंट्रोल। जैसे आप फोन में टच करके किसी भी चीज को बड़ा छोटा कर लेते हैं, वैसे अब आप कंप्यूटर में भी कर पाएगा। विंडो 11 विल वर्क बेटर इन टच मोड ऑल्सो स्पेशली इफ यू यूज इन टैबलेट मोड। दिस आइकॉन ऑन द टास्क बार ऑटोमेटिकली स्प्रेड आउट अ लिटिल बिट टू प्रोवाइड अ मोर टच फ्रेंडली इंटरफेस। लेकिन ये लैपटॉप की जगह टैबलेट्स पे ज़्यादा अच्छा काम करेगा। द न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम विल बी अवेलेबल एज अ फ्री अपग्रेड फॉर विंडो 10 यूजर। अब नया ऑपरेटिंग सिस्टम फ्री अपग्रेडेशन के लिए विंडो को अवेलेबल है कि आप 10 को आप अपग्रेड कर लीजिए। विंडो 11 फॉर डेवलपर। विंडो 11 हैज अ बिल्ट इन compatibility consistent and familiar with the Windows 10 foundation. If you update your Windows 10, it will upgrade to Windows 11. The familiar management experience you will see like endpoint manager, cloud configuration, window update for business and autopilot will support your integration Windows feature environment. और ये आपको अवेलेबल है, आप अपने विंडो 10 को अगर आपके पास वो कॉन्फ़िगरेशन है जो हमने बताया है तो आप उसको अपडेट कर सकते हैं। क्लाउड कॉन्फ़िगरेशन के लिए भी अवेलेबल है और ऑटो पायलट सपोर्ट है इसमें, इंटीग्रेशन विद फ्यूचर और आगे के एनवायरनमेंट के लिए इंटीग्रेशन। माइक्रोसॉफ्ट केविन गैलो सेज इट्स मेनली हैज की फीचर्स लाइक द न्यू माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, improvement in end-to-end web development, new feature for native window apps, the fluent design system and Vim UI, what's new for game developer. Window user interface अच्छा है और end-to-end web development अच्छा है, इसका store अच्छा हो गया है और native window apps को आप use कर पाइएगा इसमें और games के लिए बहुत अच्छा development है। Window 11 embedded box gaming. The corporate presidents of Xbox, Sarah Bonds, shared some view during the event about gaming. Feature would include DirectX 12 Ultimate to enable graphics at higher frame rates, Auto HDR for wider and more vivid range of captivating vision, Direct Storage API for faster load time, Xbox Game Pass built into the OS via Xbox app. ये सारी facility पर है आपके इसमें। It will features the Xbox Game Pass with a games from Bethesda EA Play. It will also have a wider variety of third party games. और उसके third party games के भी variety है। So in short, we can say the special user interface दिया इसने, high storage space दिया, high performance दिया है,
OS design totally change कर दिया है. Central alignment taskbar smart menu button will be available in center. Live tile will be not, पहले जो tiles आता था विंडो 8 के बाद सब आना शुरू हुआ था, अब वो नहीं आएगा. उसकी जगह आइकॉन ग्रिड आएगा और जो फीचर में हो सकता है रीअरेंज करें. एबल टू पिन स्टार्ट मीनू, स्टार्ट मीनू को आप अब पिन कर पाइए. राउंड कॉर्नर फॉर विजेट्स, गुड सिस्टम ट्रे अवेलेबल विद क्विक एक्शन यूआई एंड न्यू स्प्लिट नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन स्प्लिटिंग का फैसिलिटी मिलेगा. न्यू स्ट्रक्चर ऑफ स्टोरेज विल बी कम इन फ्यूचर. सपोर्ट एंड्रॉयड ऐप विद मीन्स ऑफ अमेजन ऐप स्टोर. So lakhs of apps can be downloaded on laptop and PC, which is not available just now. अभी नहीं अवेलेबल है, लेकिन अमेजॉन से एफिलिएशन करके वो आपको फैसिलिटी देंगे. विंडो 11 नाउ एबल टू रन एंड्रॉइड एप्स ऑन PC एंड लैपटॉप, विच इज अ बेस्ट फैसिलिटी इन विंडो 11 फॉर द व्यूअर्स हु आर visually poor and not able to see the things on in a mobile. And if you like this update of Microsoft and think that I have given any valuable information, then please run, share, subscribe YouTube channel. My YouTube channel is Ratan Agarwala IT Informer. Follow my all social media and join Telegram channel Tech Ratan via link. All links are given in a description. सो व्यूअर्स, बहुत ही अच्छा इन्फॉर्मेशन है विंडो 11 की, बहुत ही अच्छी अपडेट है. अगर आपका कंप्यूटर 6th-7th जनरेशन के बाद का है तो आप उसको अपडेट कर सकते हैं, और नहीं तो आपको अपना हार्डवेयर चेंज करना पड़ेगा. सो थैंक यू, दिस इज ऑल टुडे. इफ यू लाइक इट प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.